आगे बढ़ाओ ना, मतलब बाहर क्या करोगे? पीछे खींचते या पीछे चलो ना ठीक हो ऐसा। जंपिंग ऐसा है। चलो ठीक है। मुझे नहीं समझ ले जाओ पूरा ले जाओ। चलो चलो पीछे चलो। वापस आते हैं इसको पकड़ना। हाँ जंपिंग में दोनों से ऐसे ऐसे चलो ले जाओ खींचो। यस ठीक है। लंबा लंबा इन्हें कौन चकुल पाल इन्हें रुपा ना रहा मुझे तेरे तेरे सुनिए ना आप लोग किन लड़कों को तेरे बस भैया आज कितनी बार क्यों तो काल की भाई क्या चीजें आती दोनों हाथों से टाइट को बड़ा मारे घूम जाओ आगे जाओ भैया आगे जाओ घूम जाओ ऐसा बस आगे जाओ आगे और आगे बस हाँ रखते भाई रहा गाइड से रखे रखते भाई गाइड इसको पकड़ो इसको घूम जा पैर नीचे नीचे डाउन हाँ पैर नीचे हाँ जी पानी में चलो हो गया चल चलो ना चलो आने दीजिए चलो भैया नीचे पकड़ लो हाँ का ये झोला देखिए चलो खड़े हो जाओ ऊपर रखना है आराम से खड़े हो जाओ गाइड